Hey guys, good morning. This is me, Naveen, and I am currently at Chembur. So, आप ये street जो देख रहे हैं मेरे पीछे, जब भी ये street इस तरह decorated होता है, इसका मतलब है कि the Chembur Festival is around the corner. It's early 6 in the morning, and थोड़ी देर में ना, this whole place is going to be filled with people. एकदम ज़्यादा crowd होने वाला है, especially in the evening. कुछ ऐसा दिखेगा. Last year भी हमने event यहीं पर cover किया था, and आपने उसे बहुत ज़्यादा प्यार दिया था. Let's see this year what is different at the Chembur Festival. आज एक्चुअली डे वन है ऑफ द चेंबूर फेस्टिवल एंड करंटली मैं हूँ एनजी आचार्य उद्यान में विच इज़ पॉपुलरली नोन एज अ डायमंड गार्डन एंड थोड़े ही समय में यहाँ पर द ओपनिंग सेरेमनी इज गोना टेक प्लेस. सिंस आज फेस्टिवल की शुरुआत है, डे वन है, अगर आपको कोई भी इवेंट या वर्कशॉप में पार्टिसिपेट करना है तो आई पुट द नंबर डाउन बिलो, कॉल देम अप, रजिस्टर एंड बी पार्ट ऑफ दिस फेस्टिवल. राइट नाउ द ओपनिंग सेरेमनी इज गोना टेक प्लेस, लेट्स गो चेक दिस आउट. Edition of the Chembur Festival and the theme is Band Baja Barat and we all are very excited as we are getting a very good response from the Chemburites and we could make this possible because of the support and love of all Chemburites. So from your medium I would all invite all of the Chemburites to come and other Mumbaikars also to be a part of the Chembur Festival. अगर आपको याद है, अगर आपने मेरा काला घोड़ा वाला व्लॉग देखा है तो ये सेम आर्टवर्क वॉज एट काला घोड़ा फेस्टिवल एंड यहाँ पर भी एट द चेंबूर फेस्टिवल आई कैन सी दिस. तो इनका ये कहना है कि दे आर ट्राइंग टू प्रमोट अ स्कीम जहाँ पर आप पैसे पोस्ट के द्वारा भेज और ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, चाहे वो रिचार्ज हो या बैंक का कोई अमाउंट आपको पे करना हो तो पोस्ट के द्वारा कर सकते हैं. तो दे आर ट्राइंग टू प्रमोट दैट स्कीम ओवर हियर एंड दैट इज द होल आइडिया बिहाइंड दिस आर्टवर्क. Right now, I'm at the heart of the Chembur Festival, that is the Central Avenue Road. The theme this year, like ma'am said, is Band Baja Barat. So, the whole decoration hua hai is like a big marriage hall, probably keeping Valentine's Day in mind. So, let's see ki ye events kaise turn out hote hain. First, let's go check out one of my favorite events over here. One of the most iconic and fun things for me at this Chembur Festival is the street art painting. And ye jo wall aap dekh rahe ho, ye puri diwar right till the end of the street is going to be painted with graffiti, street art and a lot of interesting things. Last year jo paintings is wall pe kiye gaye the were awesome and this year jo theme hai Band Baja Barat, I'm really looking forward to see what the children and the other artists are going to churn out on this wall. This is the theme Band Baja Barat. And this took y'all how long? 3 hours. 3 hours to make. I was starving, now I'm eating till my belly full. From up north, we get cold, you need a heavy coat. Scared to end up on a shirt before a centerfold. Devil on my back, target on me, deadly too. Play for keeps, don't tweet. It's not peace, don't speak. 24, no sleep. This is real, no tweet. My bros for life, can't break this link. Family on my side, baby, stay around me. I don't want no combo, I want checks. जैसे आपने देखा कि देर आर किड्स ओवर हियर प्लस देर आर लॉट ऑफ एल्डरली सिटीजंस एज वेल टेकिंग पार्ट इन दिस एंड दे हैव ऑलरेडी स्टार्टेड वर्किंग ऑन द आर्ट वर्क ऑल ऑन द वॉल एंड इट्स लुकिंग डैम गुड. That combo better know you'll need a check from me. Can't pay to play, the sun is still won't get a cent from me. I mix the fit up with the sound like it's a remedy. I mix it up inside a pot, watch it drip while it drop, drop. Time to take it to the top. करंटली मैं हूँ डायमंड गार्डन में एंड यहाँ पर ना एक स्वीट सा इवेंट हो रहा है कॉल्ड दिव्या कला तरंग एंड दिस इवेंट इज स्पेसिफिकली फॉर द स्पेशल किड्स. आई थिंक 3 स्पेशल स्कूल्स फॉर चिल्ड्रेन आर पार्टिसिपेटिंग इन दिस इवेंट एंड यहाँ पर टैलेंट शोज एंड वर्कशॉप्स होने वाले हैं. आई डोंट वांट टू मिस दिस, लेट्स चेक दिस आउट.
त्यापेक्षा मोठी ब्रश जर वापरली तर तुमचं काम सुद्धा चांगलं होईल. तो देखा आपने जो एंथुजियाज्म से जो बच्चे हो नाचे, दो दे आर स्पेशल किड्स, देयर वाज नो शॉर्टेज ऑफ एंथुजियाज्म एंड डेडिकेशन इन देयर परफॉर्मेंस. अमेजिंग लगा, क्या मस्त फीलिंग आई थी वहाँ पर. एंड ओवर हियर वी हैव शुभम. शुभम इज वन ऑफ माय फेवरेट कमेंटर्स. लाइक कौन से वीडियो से देखना शुरू किया था? द चेंबूर फेस्टिवल वाला. लास्ट ईयर इन चेंबूर फेस्टिवल में ही कनेक्टेड विद मी बाय कमेंट्स एंड दिस ईयर आई एम एक्चुअली मीटिंग हिम ओवर हियर. सो एकदम मस्त वाली फीलिंग आ रही है. एंड सच अ स्वीट गाय. 384 सब्सक्राइबर आई एम. ओके, ही इज अ 384 सब्सक्राइबर. सो लाइक ये याद रहेगा. चेंबूर फेस्टिवल ना अधूरा है विदाउट द मेंशन ऑफ ऑल द स्टॉल्स एंड स्टोर्स वेलकमिंग द क्राउड हियर एट सेंट्रल एवेन्यू रोड. ऑल्सो दिन भर यहाँ पर बहुत सारे डांस वर्कशॉप्स है, जैसे भरतनाट्यम, बॉलीवुड, हिप हॉप, जो आप रजिस्टर कर सकते हो एंड इज कम्प्लीटली फ्री ऑफ चार्ज. एंड वन सच लोकेशन वेयर दीज डांस वर्कशॉप्स टेक प्लेस इज द चेंबूर जिमखाना. चलो चलते हैं, देखते हैं वहाँ का क्या सीन है. डांस वर्कशॉप के साथ साथ यहाँ एक टैलेंट स्टेज है जहाँ सिंगिंग, पोएट्री, गेम्स जैसे इवेंट्स पूरे दिन चलते रहते हैं. ध्रुव और मैंने यहाँ पर तंबोला खेला पर हम जीत नहीं पाए. 73, 75, 75, 76, 76, 82, 82, 85, 85. चेंबूर फेस्टिवल का जो मेन अट्रैक्शन है वो है द फूड स्ट्रीट एंड करंटली मैं उसके सामने खड़ा हूँ एंड भूख जोरों की लगी है. जो स्टॉल्स लगे हुए हैं मोस्टली सिमिलर है फ्रॉम लास्ट ईयर. आई एम लुकिंग आउट फॉर समथिंग दैट इज डिफरेंट. Let's go taste some food. But did you get a burning sensation? Yeah, little bit. Not a burning, but yeah, at that sensation. Chatka laga kya? No. Nice. Then fresh and good, like quality is as good as the टेस्ट करते करते हमें यहाँ पर फेलो ब्लॉगर्स और सब्सक्राइबर्स मिल गए. उज़ैर, इनका भी ब्लॉगिंग चैनल है. यहाँ पर ये दे दूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा. गो चेक एम आउट. प्लीज़ एक बार चेक कर देना मेरा चैनल और भाई को ऐसी सपोर्ट कर दे रहा हूँ. 2K सब्सक्राइबर है, बहुत जल्द 10K वो सब 20K के पार. थैंक यू. अगर आप लास्ट ईयर यहाँ पर आए थे चेंबूर फेस्टिवल एंड यू चेक आउट द फूड ऑप्शंस तो प्रीटी मच आर द सेम एक्सेप्ट फॉर द एडिशन ऑफ पॉटपूरी. दे हैव अ सेपरेट सेक्शन दिस ईयर. And I tasted some food from there. So I had chicken keema pav and lemonade. Both, bahut sahi the. And the best part about that was the quality of it. It was pretty good. So agar aap pehli baar Chembur Festival mein aa rahe hain, especially for the food, then you'll love it because range kafi zyada hai. There is lots of chaat, there's lots of seafood and Malwani food. So if you are a food lover, you're gonna love this.
ये चेंबूर फेस्टिवल ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा खास है बिकॉज लास्ट ईयर जो चेंबूर फेस्टिवल पर मैंने वीडियो बनाया था वॉज लाइक द फर्स्ट पुश फॉर द चैनल एंड बहुत सारे लोगों ने वो वाली वीडियो देखकर चैनल को ज्वाइन की थी सो आई वांट टू थैंक ईच एंड एवरी वन एंड आज जो अपने सीन्स देखे इज जस्ट फ्रॉम डे वन द चेंबूर फेस्टिवल इज गोइंग टू बी टिल मंडे 17th सो 17th तक सारा दिन कोई ना कोई इवेंट यहाँ पर चलने वाली है मैं डिस्क्रिप्शन में फेस्टिवल का शेड्यूल का लिंक छोड़ दूंगा गो चेक इट आउट एंड कम योर एंड एन्जॉय दीज इवेंट्स आई एम गोइंग टू बी कवरिंग डे 2 एंड डे 3 विच आर वेरी बिग इंपॉर्टेंट डेज फॉर द फेस्टिवल सो डोंट फॉरगेट टू चेक आउट दोज वीडियोज अगर आपने चैनल को अब तक ज्वाइन नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना एंड कमेंट्स में आपके व्यूज जरूर बताना शेयर द वीडियो अमंग योर फ्रेंड्स सो दैट दे नो अबाउट द चेंबूर फेस्टिवल एज वेल दिस इज मी नवीन साइनिंग आउट मिलूंगा मैं आपसे डे 2 एंड डे 3 ऑफ द फेस्टिवल में Peace.